तो दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। आपके अपने YouTube चैनल जनी टॉक्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं HPSSC के द्वारा जारी एक नोटिफिकेशन के बारे में, जो कि पोस्ट कोड 817 JOA IT से संबंधित है। उसके रिज़ल्ट के बारे में है और जो उसका टाइपिंग स्किल टेस्ट होगा उसके बारे में HPSSC ने नोटिफिकेशन जारी की है। वीडियो में बने रहिए, आपको पूरा बताया जाएगा। तो आप देख सकते हैं सैंपल ऑफ कॉल लेटर ऑफ टाइपिंग स्किल टेस्ट। दोस्तों, जब HPSSC JOIT पोस्ट कोड 817 का रिजल्ट जारी करेगा, तो जब आपका टाइपिंग स्किल टेस्ट होगा तो उसके लिए आपको HPSSC आपके घर एक कॉल लेटर भेजेगा। वो इस प्रकार से होगा, आप देख सकते हैं। जैसे यहाँ पे ये जो सैंपल है ये दिया हुआ है, सब्जेक्ट रिक्रूटमेंट टू द पोस्ट ऑफ क्लर्क पोस्ट कोड, लेकिन ये आपको सैंपल बताया गया है वहाँ पर, यहाँ उस जगह यहाँ पे JOIT 817 पोस्ट कोड दिखा होगा, आप देख सकते हैं। आपको बताया जाएगा, यहाँ पे बताया जाएगा कि क्या इसकी टाइमिंग रहेगी और कब आपको पहुँचना है। 9:30 बजे कंप्यूटर लैब में आपको हमीरपुर में पहुँच जाना है। कई बार क्या होता है दोस्तों कि जब HPSSC रिजल्ट जारी कर देता है, ये जो कॉल लेटर होता है ये काफ़ी लेट पहुंचता है और फिर दिक्कत होती है और फिर आप एग्ज़ाम नहीं दे पाते हैं। तो आप देख सकते हैं, इसके लिए ये आपको बताया जा रहा है। यहाँ पे ऐसा आपको कॉल लेटर आएगा और जब आप अपना स्किल टेस्ट टाइपिंग देने जाओगे तो आप देख सकते हैं यहाँ आपको ये खुद भरना है, अपना नाम, रोल नंबर और आपका पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो वगैरह, आपको सब कुछ खुद ही फिल करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बताया गया है, आपको पता होगा जो आपकी इंग्लिश में स्पीड रहने वाली है वो 30 वर्ड पर मिनट और जो हिंदी में रहेगी वो 25 वर्ड पर मिनट, और जो हिंदी में टाइपिंग करेंगे उनको देख सकते हैं आप ऑप्शन 1 कृति देवी 10, जो हिंदी टाइपिंग कीबोर्ड होता है वो प्रोवाइड किया जाएगा और जो कैंडिडेट है वो अपना कीबोर्ड साथ में ले जा सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार, आप देख सकते हैं। और आपको बताते हैं कि अब जो टाइपिंग होती है इसमें कैसे कैसे मेज़र होती है और कितनी टाइपिंग स्पीड और क्या क्या एक्यूरेसी किस हिसाब से HPSSC जो है वो काउंट करता है। आपको पता होगा HPSSC टाइपिंग के लिए 10 मिनट देता है और उसकी जो स्पीड है वो 30 वर्ड पर मिनट रहती है। और आपको जो 5% जो एरर होते हैं वो आपके माफ़ होते हैं, और बाकी जैसे आप उससे ज़्यादा करते हैं तो 2 वर्ड पर, अगर आप 2 वर्ड गलत लिखते हो तो आपके 10 स्ट्रोक काट लिए जाते हैं। तो आप देख सकते हैं ये फॉर्मूला है कैसे स्पीड चेक करी जाती है। आप नीचे देख सकते हैं एग्जाम्पल दिया हुआ है, अगर आपने कुल टोटल 316 वर्ड टाइप किए हैं तो, और अगर आपने 23 मिस्टेक करी हुई हैं तो आपकी 316/5 हो जाएगा, और उसमें से जो 16 गलतियां होंगी वो आपकी माफ़ हो जाएंगी और 23 में से जो 7 बच जाएंगी तो मैंने बताया आपको उसको 2 से मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा, यानी कि 7 दूने 14, और 316 से 14 माइनस करके आप देख सकते हैं /10 करके इसकी स्पीड 30.2 आ जाएगी। की स्पीड 30.2 आ गई और आपको टोटल चाहिए थी 30 वर्ड पर मिनट, तो ये आपकी पूरी हो गई। लेकिन अगर आप जब ज़्यादा मिस्टेक करते हैं तो इसलिए आपको घाटा पड़ता है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ भी 316 वर्ड टाइप किए हुए हैं लेकिन आपने 30 मिस्टेक करी हुई हैं, तो 16 आपको माफ़ कर दी जाएंगी और शेष 14 बचेंगी, इसका 28 हो जाएगा स्ट्रोक। और आप देख सकते हैं फिर आपकी स्पीड कम होके 29 वर्ड पर मिनट रहती है, आपको मैंने बता दिया। और अब आपको बताते हैं जो इसका सैंपल आएगा कि आपको कैसे कैसे टाइपिंग के लिए बताया जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये आपका सैंपल पेपर है जो आपके लिए टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। तो आप देख सकते हैं ऐसा रहेगा, जब आप पहुंचोगे तो आपको ये क्वेश्चन पेपर आपके हाथ में दे दिया जाएगा और आप जो ये इंस्ट्रक्शन दी हुई हैं इनको आप ढंग से
पढ़ लीजिए और उसके बाद आपको टाइपिंग करने में आसानी रहेगी। तो आप देख सकते हैं ये पैराग्राफ दिया हुआ है और साइड में स्ट्रोक दिए हुए हैं। आपको पता होगा जो हमीरपुर बोर्ड है वो स्ट्रोक पर काम करता है। तो आप देख सकते हैं इस तरह का पैराग्राफ रहता है और जो हिंदी में टाइपिंग करेंगे उनके लिए भी कुछ इस तरह का पैराग्राफ आता है। तो आप देख सकते हैं, आप हिंदी में करना चाहो तो हिंदी में और इंग्लिश में करना चाहो तो आप इंग्लिश में कर सकते हो। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, और जब भी आपको आगे HPSSC कोई नया नोटिफिकेशन जारी करेगा तो आपको इस चैनल पे तुरंत वीडियो मिल जाएगी। क्योंकि दोस्तों जो JOAIT का जो एग्ज़ाम फॉर्म था वो मैंने भी फिल किया हुआ था। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।